बारिश में ब्लॉग पर वीडियो बनाने में बड़ा अच्छा। आशा करते कि सब बढ़िया होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। इस मेरा छोटा ब्लॉग में आपका स्वागत है। अभी लुधियाना का व्यूज़ दिखा रहा हूँ, कितना सुंदर आ रहा है गाइस, देख सकते हो आप लोग कितना सुंदर नज़ारा हो रहा है अभी। तो मैं अभी जा रहा हूँ नीचे, आप लोग देख सकते हैं कितना सुंदर व्यू है अभी। बस आप लोग का वीडियो एक लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर दो प्लीज़। तो गाइस चलो चलते हैं नीचे, आगे देखता हूँ क्या क्या होता है। ये लुधियाना का व्यूज़ है गाइस। मैं जा रहा हूँ नीचे अब, आप लोग देख सकते हैं। ये मेरा यार दोस्त नहा रहा है। चलिए, वेलकम।